साथ, अभी हम इसको समझाते हैं। और तो इसमें 4 आपका क्या है बेटा, अंश है। 4 क्या है, अंश है। अगर इसको हम मान लेते हैं कि हमारा बड़ा भाई है, क्या है हमारा, समझने के लिए ये हमारा क्या है, बड़ा भाई है। 7 हमारा क्या है, हर है, इसको हम मान लेते हैं छोटा भाई है, इसको हम क्या मान लेते हैं, छोटा भाई है। अच्छा यहाँ पे एक चीज देखना मेरे दोस्त, 7 आपका बड़ा है, 4 आपका छोटा है। मीन जब आपका छोटा भाई अमीर हो जाए बड़ा भाई आपका आपसे कम पैसा कमाता हो, तब घर में समानता रहती है, मतलब आपको कोई ताने नहीं मारेगा, समझ रहे हो ना। क्योंकि आपका छोटा भाई मान लीजिए कमा रहा है, छोटा भाई आपका कमा रहा है 10,000 रुपये महीने और बड़ा भाई आपका 1,000 कमा रहा है, तो वो ताना नहीं मारेगा, वो ताना नहीं मारेगा, ठीक है, क्योंकि वो तो कम कमा रहा है। लेकिन मेरे दोस्त अगर यहाँ पे अगर हो जाए मेरे दोस्त कि इसको हम 7/4 कर दें, अब यहाँ पे ये क्या होगा, हमारा जो बड़ा भाई था, बड़ा भाई कमा रहा है महीने में 7 रुपये, ठीक है मान लीजिए, और जो हमारा छोटा भाई है, छोटा भाई ये महीने में कमा रहा है 4 रुपये, तो मीन्स ये कम कमा रहा है, तो बड़ा भाई हमेशा इसको प्रेशराइज करेगा, भैया और कुछ करो और कुछ बड़ा करो। मीन्स यहाँ पे क्या होगी, उनके दोनों के विचार में विषमताएं होंगी। तो अगर थ्योरेटिकल फॉर्म में देखें तो वह भिन्न जिसका अंश क्या होता है, छोटा होता है, जिसका अंश छोटा होता है, हर बड़ा होता है, उसको सम भिन्न कहते हैं। जिसका अंश बड़ा और हर छोटा होता है उसको विषम भिन्न कहते हैं। एग्जांपल के लिए आप कोई भी लिख लीजिए, यहाँ पे आप 5/8 लिख लीजिए।